आपको बताएंगे कि आतिशफिशा कैसे फटता है। क्या आप जानते हैं कि आतिशफिशा कैसे फटता है? जमीन के अंदरूनी हिस्से बेहद गर्म होते हैं। अंदरूनी से बैरूनी हिस्से की जानिब या सतह जमीन तक गर्म मादों की हलचल मुसलसल होती रहती है। इसलिए बाज़ वक्त कश्र के नीचे मौजूद ठोस माए और गैसी मादे कश्र की जानिब धकेले जाते हैं। ये मादे कश्र के बाहर खारिज होकर सतह जमीन पर आकर बहने लगे तो इसे आतिशफिशा का फटना कहते हैं। आतिशफिशा बनाने के लिए हमें खाली बोतल, इनो, विनेगर, सोडा, नींबू, कैंची, ब्रश, टोस्टर कलर और जिलेबी कलर, रेत और सीमेंट की जरूरत है। सबसे पहले हम कैंची की मदद से बोतल को इस तरह काटेंगे। मिट्टी और रेत को मिक्स करके हम एक तौदा बनाएंगे और इसमें बोतल का कटा हुआ हिस्सा फिट करेंगे। इस तौदे को पोस्टर कलर से हम कलर करेंगे। आतिशफिशा के फटने का अमल देखने के लिए हम सबसे पहले इसमें पानी डालेंगे। अब हम इसमें नींबू का रस निचोड़ कर डालेंगे। फिर हम इसमें सोडा डालेंगे। अब हम इसमें इनो का पैकेट डालेंगे काट कर। अब हम इसमें जलेबी का रंग डालेंगे। सबसे आखिर में हम इसमें विनेगर डालेंगे और आतिशफिशा के फटने का अमल देखेंगे। क्या आप जानते हैं आतिशफिशा के फटने से क्या होता है? गर्म लावे में जंगल बस्तियां दफन हो जाती है। लावा, भाप, गर्म कीचड़, गंधक जैसे कीमियाई मादे जमीन की सतह पर आकर जमा हो जाते हैं, जिसकी वजह से टेकड़ियां और पहाड़ वजूद में आ जाते हैं। कई बार आतिशफिशा की वजह से बारिश भी होती है। गर्म हवा की वजह से जमीन का दर्जा हरारत बढ़ता है। इस तरह आप भी अपने घर पर मिट्टी और सीमेंट का तौला बनाकर इन चीजों की मदद से आतिशफिशा के फटने का अमल देख सकते हैं।